पूरी ट्रैक्टर इंडस्ट्री में सबसे ऊपर है टोचन किंग ग्रुप, और टोचन किंग ग्रुप में दो ही ट्रैक्टर सबसे खतरनाक पावरफुल है। नंबर 2 पर आता है जॉन डियर का 4x4 5075 ई सुखचैन का ट्रैक्टर, और नंबर 1 बुलडोजर न्यूलैंड जिसमें 10 टायर डले हुए हैं, खतरनाक ट्रैक्टर। दोस्तों क्या होगा अगर इन दोनों ही ट्रैक्टरों की खतरनाक वाली टोचन हो जाए? टोचन आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो दोनों ही ट्रैक्टरों की खतरनाक तरीके से टोचन शुरू हो चुकी है, और आप देख ही सकते हो दोनों ही ट्रैक्टर कितनी पावर लगा रहे हैं। जॉन डियर ने कितनी सी लीक बनाई, और भाई बुलडोजर ट्रैक्टर ने कितनी बड़ी लीक बना दी। अगर इन दोनों ट्रैक्टरों की पक्के टोचन ट्रैक पर टोचन हो जाए तो कौन सा ट्रैक्टर जीतेगा? कमेंट करके जरूर बताना।